हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे ड्रग यूज़ इन कफ़। कफ़ में कौन सी ड्रग्स यूज होती हैं। पहले कफ़ क्या होता है ये देखते हैं। कफ़ इज़ ए प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स हेल्प इन द एक्सपल्सन ऑफ फॉरेन पार्टिकल्स। मतलब फॉरेन पार्टिकल्स जो होते हैं उन्हें रिमूव करने के लिए कफ़ इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। एंटी टसिव ड्रग दैट सप्रेस कफ सेंटर यूज बाई ड्राई कफ। फेरेंजियल डीमल्सेंट्स रिड्यूस डिफरेंट इम्पल्स एंड हेल्प इन द सूदिंग थ्रोट। सूदिंग थ्रोट के लिए हेल्पफुल होता है। एंटी हिस्टेमिक्स कफ रिलीफ प्रोवाइड ड्यू टू सेडेटिव एंटीकोलिनर्जिक एक्शन। सल्ब्यूटामॉल हाईली सेलेक्टिव B2 एगोनिस्ट। ड्रग कौन सी यूज होती है। फेरेंजियल डिमल्सेंट्स, उसमें है सिरप हो गया, लिकोराइस, ग्लिसरीन। एंड एक्सपेक्टोरेंट में सोडियम पोटेशियम सिट्रेट्स, टोल्यूवेल्सन, एमोनियम क्लोराइड, वसाका, सीट्रेट पोटेशियम। उसमें फर्स्ट है ब्रोंकियल सिक्रेशन इनहेंसर एंड म्यूकोसाइड्स। म्यूकोलाइट्स में एसिटाइल सिस्टीन एंड ये। थर्ड है एंटीटसिव कफ। इसमें फर्स्ट है ओपियोइड, नॉन ओपियोइड, एंटीहिस्टामिन। ओपियोइड्स में कोडीन, क्लोरोकोडीन। नॉन ओपियोइड नॉस्कोपिन, डेक्स्टामेरोफोन, क्लोरोफेनिडोल।